जैसे ही मौसम बदलता है खांसी जुकाम के केसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। आजकल स्पेशली गले में खारिश और बलगम का बनना बहुत ज्यादा केसेस आ रहे हैं। ऐसे खांसी बहुत ज्यादा होती है, आपको रात में पूरी रात आप खांसते रहते हैं। बहुत सारी मेडिसिन आप ट्राई कर चुके हैं लेकिन आराम नहीं आ रहा। एक बार होम्योपैथी की मेडिसिन जस्टिशिया जरूर ट्राई करें। जस्टिशिया आप मदर टिंचर फॉर्म में ले सकते हैं, 15-15 ड्रॉप आधा कप पानी में डालकर। जितना हो सके हमेशा बेटर रिजल्ट्स के लिए डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। अगर आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं या हमारे क्लिनिक पर विजिट कर सकते हैं। क्लिनिक का एड्रेस है डॉक्टर सोनिया नैन होम्योपैथी स्किन केयर एंड फिजियोथेरेपी क्लिनिक, अपोजिट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हुड्डा रोड,